हेलो दोस्तों, पशुपतिनाथ कृपा चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, पूजा करते समय जोत का बार बार हिलना और जोत का भभक भभक कर जलने का क्या कारण होता है, आज की वीडियो में हम इसी विषय पर बात करेंगे कि इन सब का क्या कारण होता है। हमारे दीपक की जोत हमें क्या संकेत देना चाहती है या फिर क्या बताना चाहती है कि हमारे जीवन में क्या घटित हो रहा है या फिर क्या होने वाला है। कई बार हमें दीपक के माध्यम से भी पता चल जाता है। देखिए, हम जिस भी देवी या देवता की पूजा करते हैं वही हमारी सेवा से प्रसन्न होकर हमें संकेत देते हैं, दीपक के माध्यम से संकेत देना शुरू कर देते हैं। लेकिन ये संकेत हर व्यक्ति को नहीं मिलते, ये केवल उन्हें ही मिलते हैं जो व्यक्ति पूर्ण रूप से अपने इष्ट देव की पूजा अर्चना करते हैं, अपने इष्ट देव पर पूर्णतः विश्वास होता है उन्हें। ठीक है, तो अगर आपको ये संकेत मिलते हैं तो आपको समझना चाहिए कि आपकी पूजा आपके इष्ट देव तक पहुंच रही है, तभी आपको ये संकेत मिलना शुरू हो जाते हैं। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आपको ज़रूर जानना चाहिए कि जोत का बार बार हिलना या भभक कर जलने का क्या कारण होता है। ठीक है, तो पहले बात करते हैं कि जब आप दीपक को जलाते हो तो वह सामान्य जलता है, लेकिन कुछ देर बाद वह जोत हिलने लगती है। उसमें हवा नहीं लग रही या फिर पंखा वगैरह कुछ भी नहीं चल रहा है, फिर भी जोत बार बार हिल रही है। तो इसका कारण होता है कि आपके घर में कोई ना कोई परेशानी चल रही है या फिर कोई परेशानी आने वाली है। और दूसरा है कि दीपक का भभक कर जलना और उसमें भभक कर जलने के साथ साथ उसमें चटपट की आवाज़ आना और बहुत प्रचंडता से आवाज़ आना, बार बार भभकना और शांत हो जाना। इसका कारण होता है कि आपके घर में कोई नकारात्मक ऊर्जा है और जो आपकी परेशानियों का कारण है, जो आपके घर में कलह क्लेश उत्पन्न करती है और कई बार तो आपकी पूजा करने में भी रुकावटें पैदा करती है। ठीक है, तो अगर आपको ये संकेत मिलते हैं तो आपको अपने मन में नकारात्मक सोच बिल्कुल भी नहीं लानी है कि आपको दीपक ये सब संकेत बताता है। देखिए, सामान्य व्यक्ति को नहीं पता चलेगा कि आपके घर में कोई नकारात्मक ऊर्जा है या फिर कोई परेशानी आने वाली है। ये सब संकेत उन्हें ही मिलते हैं जिन पर उनके इष्ट देव की कृपा होती है। तो आपको ये संकेत मिलते भी हैं तो अपने इष्ट देव को धन्यवाद करना चाहिए कि वो आपको दीपक के माध्यम से संकेत देते हैं कि आपके जीवन में क्या घटित हो रहा है। ठीक है, तो आपको अपने मन में नकारात्मक सोच बिल्कुल भी नहीं लानी है और इन सब नकारात्मक ऊर्जा के प्रभाव से बचने के लिए अपने घर में लोबान या फिर गूगल की धुनी जलाया कीजिए। शाम के समय धुनी करने से घर में जो भी नकारात्मकता होती है ना, या फिर घर में कलह क्लेश होता है, वो सब धीरे धीरे दूर हो जाता है। तो आपको अपने घर में रोजाना ना जला पाओ तो कम से कम हफ्ते में 2-3 बार ज़रूर जला लीजिए। तो उम्मीद है आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी और इससे संबंधित कोई भी प्रश्न आपके मन में है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं ऐसी एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।